ब्रेडफोर्ड से हमारी बहन जमीला अख्तर हैं। इनके बेटे की उम्र 29 साल है और थायराइड है और छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कौन और कहाँ से? जी मैं ब्रेडफोर्ड से बोल रही हूँ। मेरे 2 सवाल है जी। मेरे बेटे के क्या नाम है आपका? थायराइड है सर। आपका नाम क्या है? जमीला अख्तर। जमीला अख्तर जी। जी हाँ। तो दूसरा मेरा सवाल ये है जो उसमें फ्लू बहुत रहता है ना। पहला सवाल क्या था? बेटे को थायराइड है? जी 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 हाँ थायराइड है। ठीक है। सूजा है गला उसका। जी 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 जी। तो दूसरा ये सवाल है जो भाई उसकी छींकें बहुत आती है ना। छींकें बहुत आती हैं? बहुत ज्यादा आती है। किसको? फ्लू नहीं जाता ना। आपके बेटे को? जी जी मेरे बेटे को। ठीक है। उसकी उम्र कितनी है? उसकी 29 साल है। 29 साल है। जी हाँ। ठीक है, मैं जिक्र करता हूँ। ठीक है। जाता ही नहीं है बिल्कुल। छींकें जो है उनको क्या फ्लू रहता है? जी जी फ्लू आता है। पानी भी आता है नाक से? जी जी पानी भी आता है सर। अच्छा, तो ये कितना अरसा हुआ इनको छींकें वगैरह हो रही हैं? ये पहले तो काफी समय रहता है सर। आप महीना 1.5 जाता ही नहीं अपना। चलें आप प्रोग्राम देखें, मैं इंशाल्लाह जिक्र करता हूँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ब्रेडफोर्ड से हमारी बहन जमीला अख्तर हैं। इनके बेटे की उम्र 29 साल है और थायराइड है और छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं। अब इसके लिए कुछ बतलाएं। देखें, एक तो ये है कि इसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ कलौंजी का तेल, ENT, ख़ास तौर पर नाक कान और गला, इसके लिए सबसे ज़्यादा। देखें, इस मुल्क के अंदर फ्लू होता है। फ्लू की वजह से लोग परेशान होते हैं, फ़ौरन जाते हैं, दवाइयाँ लेते हैं। कोई यहाँ तक कि मैं तो हैरान हुआ, पिछले दिनों मेरे दोस्त फार्मासिस्ट हैं, वो बता रहे थे कि स्प्रे भी आए हुए, नाक पे भी स्प्रे कर। ओ भाई, नेचुरल चीज़ की तरफ आओ। अब वो क्या चीज़ है? कलौंजी का तेल और शहद। कलौंजी के तेल और शहद को मिक्स करें, यानी कि 1 चम्मच शहद ले लें और आधा चमचा जैतून का तेल ले लें। इसे मिक्स करें और इसे सुबह नहार मुँह खा लें, ऊपर से पानी पी लें तो अच्छा है, नहीं पानी पिए तो कोई बात नहीं है। तो ये आप कंटिन्यूस इस्तेमाल करना शुरू कर दें, कलौंजी का तेल और शहद। लेकिन शर्त यह है, कलौंजी का तेल भी अच्छे वाला ओरिजिनल होना चाहिए और शहद भी ओरिजिनल होना चाहिए। अच्छे से अच्छा शहद मिलता है इस मुल्क के अंदर, अच्छे से अच्छा कलौंजी का तेल भी मिल जाता है। ये दोनों चीज़ें मिलना बहुत आसान है। ये कंटिन्यूसली इस्तेमाल करें, छींकें भी ख़त्म हो जाएंगी। और यहाँ तक कि अगर छींकें फिर भी आ रही हैं तो कोशिश ये करें कि कान में नीम गर्म करें, उसे कलौंजी के तेल को हल्का सा नीम गर्म करें और बिल्कुल कोसा सा हो, जो बर्दाश्त कर सकें। पहले देख लें उसको कि बर्दाश्त हो रहा है नहीं, तो फिर कान में उसे डाल दें। तो इंशाअल्लाह कुछ ही दिनों के अंदर इंशाअल्लाह गले की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी और छींकों की प्रॉब्लम भी इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी।